गाइस इसको बोलते हैं हैकर का बाप। जब राज स्टार ज्ञान भाई से बोलता है कि मैं तुझे बूट पी करके हैक दिखाऊं, तो उसके बाद राज स्टार क्या ही लगातार हेडशॉट मारता है, जिसको देखकर आप भी शॉक्ड होने वाले हो। चार बंदों को लगा था तब हम लोग क्या बात है। थोड़ी